हेलो दोस्तों, कैसे हैं। मैं अविनाश इस वीडियो में बात करूंगा आरआरबी एनटीपीसी 2015 के एक इम्पोर्टेंट नोटिस के बारे में, जिसमें नॉर्मलाइज्ड स्कोर कार्ड, एप्टीट्यूड टेस्ट और टाइपिंग स्किल टेस्ट से जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण जानकारियां हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। नॉर्मलाइज्ड स्कोर कार्ड सेकेंड स्टेज सीबीटी का 26 मई 2017 को जारी कर दिया जाएगा। मतलब कि रिजल्ट अभी नहीं आएगा आपका। जो रिजल्ट है वो एप्टीट्यूड टेस्ट और टाइपिंग स्किल टेस्ट हो जाने के बाद एक ही साथ आएगा। और अभी जो कैंडिडेट्स की शॉर्ट लिस्टिंग की जा रही है उसमें एप्टीट्यूड और टाइपिंग स्किल टेस्ट के लिए उसमें 2 से 3 वीक का समय और लगेगा। मतलब कि आप मान सकते हैं कि जून लास्ट वीक से साइको टेस्ट और स्किल टेस्ट के एग्ज़ाम स्टार्ट हो जाएंगे। अब बात करते हैं साइको टेस्ट के बारे में। तो किन किन पोस्ट के लिए साइको टेस्ट होंगे। तो असिस्टेंट स्टेशन मास्टर और ट्रैफिक असिस्टेंट, ये टेस्ट आपका ऑनलाइन होगा, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट। टोटल टाइम ड्यूरेशन होगी आपको 84 मिनट्स मिलेंगे इसके लिए। मेरिट आपकी जो बनेगी वो 70% सेकेंड स्टेज सीबीटी के मार्क्स और 30% एप्टीट्यूड टेस्ट में लाए गए मार्क्स को ऐड करके बनेगा। अब डॉक्यूमेंट्स क्या क्या ले जाने हैं आपको टेस्ट के दिन। तो पहला एडमिट कार्ड आपका जो जारी किया जाएगा। दूसरा एक कलर्ड पासपोर्ट साइज फ़ोटोग्राफ जिसको कि आपको चिपकाना है एडमिट कार्ड पे। तीसरा ओरिजिनल मेडिकल सर्टिफिकेट जो कि आपके एक आई स्पेशलिस्ट का उस पर सिग्नेचर और स्टाम्प होना चाहिए। और उस पर एक फ़ोटो लगाने की जगह है जहाँ पे आपकी फ़ोटो लगी होनी चाहिए। तो इसकी फॉर्मेट के लिए आप टेंशन ना लें। अगर आपके पास आरआरबी एनटीपीसी 2015 का एडवर्टाइजमेंट है तो उसमें आपको इसका फॉर्मेट मिल जाएगा। नहीं तो आपका जब एडमिट कार्ड जारी होगा साइको टेस्ट के लिए तो उसी के साथ एक फॉर्मेट की कॉपी भी होगी। तो वो आपको वहाँ से मिल जाएगा। और चौथा एक ओरिजिनल वैलिड आईडी प्रूफ लेकर जाना है आपको। अब कैंडिडेट जो हैं टोटल 8 टाइम्स ऑफ नंबर ऑफ वैकेंसी जो हैं उतने बुलाए जाएंगे साइको टेस्ट के लिए। और अगर आप एग्ज़ाम नहीं देते हैं इसका तो आपको दूसरा चांस नहीं मिलेगा। तो दोस्तों आप टेस्ट देने ज़रूर जाएं। अब बात करते हैं टाइपिंग स्किल टेस्ट की। तो किन किन पोस्ट के लिए है टाइपिंग स्किल टेस्ट। यह है आपका जूनियर अकाउंट असिस्टेंट और सीनियर क्लर्क के लिए। टेस्ट जो टाइपिंग होगा वो आपका ऑनलाइन ही होगा, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट। टाइम ड्यूरेशन आपको 10 मिनट मिलेगा इसके लिए। अब स्पीड रिक्वायरमेंट क्या है, तो अगर आप इंग्लिश में टाइपिंग करते हैं तो 30 वर्ड पर मिनट और अगर हिंदी में टाइप करते हैं तो 25 वर्ड पर मिनट। अब कुछ महत्वपूर्ण बातें हम जानते हैं टाइपिंग टेस्ट के लिए। तो पहला है एडिटिंग टूल्स और स्पेलिंग चेक की फैसिलिटी आपके कंप्यूटर पर डिसेबल कर दी जाएगी। और अगर आप हिंदी में टाइप करते हैं तो आपको 2 फ़ॉन्ट मिलेंगे, कृति देव और मंगल। तो अगर आप प्रैक्टिस कर रहे हैं तो इन 2 फ़ॉन्ट में ही प्रैक्टिस करें। पैराग्राफ जो होगा आपका टाइप करने के लिए वो आपको कंप्यूटर स्क्रीन पर ही होगा, मतलब आपको कोई हार्ड कॉपी नहीं मिलेगी। तो स्क्रीन से ही आपको देखकर टाइप करना होगा। एग्जामिनेशन हॉल में आपको एक्चुअल टेस्ट से पहले एक चांस मिलेगा टाइपिंग टेस्ट प्रैक्टिस करने के लिए। मेरिट किस प्रकार बनेगी इसकी। टाइपिंग टेस्ट है जो वो फुल्ली क्वालिफाइंग इन नेचर है, इसका कोई मार्क्स ऐड नहीं होगा। मेरिट जो है आपका टोटली सेकेंड स्टेज सीबीटी के मार्क्स पर डिपेंड करता है, लेकिन मेरिट उन्हीं लोगों का बनेगा जो टाइपिंग टेस्ट क्वालिफाई करते हैं। अब डॉक्यूमेंट्स क्या क्या लेकर जाना है आपको टाइपिंग टेस्ट के लिए। तो पहला है जो एडमिट कार्ड लेकर जाना है। दूसरा एक कलर पासपोर्ट साइज फ़ोटोग्राफ जो कि आपको एडमिट कार्ड पर चिपकाना है। तीसरा ओरिजिनल वैलिड आईडी कार्ड। कैंडिडेट जो हैं वो टोटल 8 टाइम्स नंबर ऑफ वैकेंसी बुलाए जाएंगे टाइपिंग टेस्ट के लिए। और अगर आप टाइपिंग टेस्ट नहीं देते हैं तो आपको दूसरा चांस नहीं मिलेगा। अब पर्सन विद डिसेबिलिटी जो कैंडिडेट्स हैं उन्हें टाइपिंग टेस्ट देने से छूट है अगर वो एग्जामिनेशन सर्टिफिकेट लेकर जाते हैं साथ में, जो कि आपका अटेस्टेड होना चाहिए मेडिकल सुपरिटेंडेंट
CMO या हेड ऑफ हॉस्पिटल से। आपको इसका फॉर्मेट RRB NTPC 2015 का एडवर्टाइजमेंट में एनेक्चर 8 में मिल जाएगा। लेकिन आपको एग्जामिनेशन जिस दिन है टाइपिंग टेस्ट का, उस दिन आपको जाना है वेन्यू पर एग्जामिनेशन सर्टिफिकेट और जो भी मैंने डॉक्यूमेंट्स बताएं वो सब लेकर, क्योंकि वहाँ आपका अटेंडेंस होगा और बायोमेट्रिक्स भी होगा। तो थैंक यू दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए। आई होप कि आपको इस वीडियो देखने से कोई जानकारी ज़रूर मिली होगी। तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे जब भी मैं कोई नया वीडियो डालूं तो आपके पास नोटिफिकेशन चला जाए और आप उस वीडियो को आसानी से देख पाएँ। तो मिलते हैं मैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।